Let us start with question number 9. So we are continuing with previously asked questions in CET. Level बहुत ही simple है, तो फटाफट से question solve होंगे. In air, a charged soap bubble of radius capital R breaks into 27 small bubbles of equal radius R. हमारे पास एक soap bubble है जिसका radius capital R है. You have capital R. It breaks into 27, मतलब n की value 27 दी है. It breaks into n, मतलब 27 small droplets, और सबका radius कितना है? Small r. तो you have small r radius of small bubbles, तो ये small r है. And of course, as you know, total हमारे पास ऐसे n है. N की value 27 है, तो you have such 27. I am not drawing all 27, just assume कि 27 drops है. Then the ratio of mechanical force acting per unit area of big soap bubble to that of small soap bubble is a very simple question. अगर आपको पता होगा force per unit area क्या होता है, what is force per unit area? Pressure. Done. So mechanical force per unit area that is equal to delta F by A. If you remember, delta F by A मतलब delta P. और आपको याद होगा bubble के लिए what is excess pressure? Laplace law 4T by R. क्योंकि बड़ा bubble है या छोटे bubbles है, both are made from the same liquid, तो tension is कॉन्स्टेंट. तो डेल्टा पी इज प्रोपोर्शनल टू 1/r. तो डेल्टा पी किसका? डेल्टा पी बिग सोप बबल का डिवाइडेड बाय डेल्टा पी ऑफ स्मॉल इज इक्वल टू आर स्मॉल अपॉन आर बिग. राइट, रेशियो ऐसा आएगा. अब डू यू रिमेंबर आर स्मॉल इज स्मॉल आर, आर बिग इज कैपिटल आर. आपको याद है स्मॉल आर और कैपिटल आर को इन टर्म्स ऑफ एन हमने लिखा था. कैपिटल आर इज एन रेज टू 1/3 स्मॉल. तो स्मॉल आर अपॉन कैपिटल आर इज 1/n^3. एन कितना है? 27. का क्यूब रूट कितना? 3. तो 1:3 ऑप्शन नंबर सी. Next question. Two capillary tubes of different diameters are dipped in water. The rise of water, of course, simple question hai. H is inversely proportional to radius. Radius is directly proportional to diameter. So, jiska diameter kam hoga, uska rise jada hoga. Jiska diameter jada hoga, uska rise kam hoga. The rise of water is zero in both the tubes? No. Same in both the tubes? No. More in the tube of larger diameter? No. More in the tube of smaller diameter? Option number D. So, likhne ki koi zarurat nahi aise questions ko. 2019 CET, simple question. Let's go ahead with next question. A metal sphere of radius, capital R, and density rho 1 is dropped in a liquid of density sigma. Moves with terminal velocity. Another metal sphere of same radius and density rho 2 is dropped in the same liquid. Its terminal velocity will be. So question easy hai. There are two different spheres ke two different liquids. Achcha jab padh lo. A metal sphere of radius r and density rho 1 is dropped in a liquid of density sigma with moves with velocity v, terminal velocity v. Another metal sphere of same radius but density rho 2 is dropped in the same liquid. So, dono case mein liquid same hai. Liquid ka density bhi same hai, kyunki liquid same hai. So, you have same density liquid. Sirf dono cases mein material is different. Radius of the sphere is also same. So, hamare paas ye aa gaya pehla case. Then you have second case. It's actually very simple. Diagram की जरूरत नहीं है, but just to have some clarity. एक में एक metal sphere, दूसरे में दूसरा sphere. तो
रेडियस दोनों का है सेम, बोथ हैव द सेम रेडियस, सेम रेडियस मोर और लेस, इसका भी रेडियस वही, इसका भी रेडियस वही, मोर और लेस दे हैव सेम रेडियस। सिर्फ डेंसिटी अलग अलग है, तो डेंसिटी पता होना चाहिए। इसका डेंसिटी, लिक्विड डेंसिटी कितना है? सिग्मा। डेंसिटी ऑफ लिक्विड इज सिग्मा, सिग्मा। इसका कितना? रो टू। इसका कितना? रो वन। टर्मिनल वेलोसिटी का इक्वेशन आपको पता है, दैट इज अजम्पशन, v इज इक्वल टू 2/9 आर स्क्वायर सिग्मा जी अपॉन एटा। तो पहले, सबसे पहले आइडेंटिफाई कौन कौन से, आइडेंटिफाई कौन कौन से पैरामीटर्स कांस्टेंट है, क्या क्या कांस्टेंट है? 2/9 आर स्क्वायर एटा जी, ये सब कांस्टेंट है। इवन सिग्मा इज कांस्टेंट, लेकिन आप सिग्मा को कांस्टेंट ट्रीट तो कर सकते हो, लेकिन रो माइनस सिग्मा को कांस्टेंट नहीं ले सकते क्योंकि रो अलग है। तो दैट मींस टर्मिनल वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल टू सिग्मा माइनस रो, रो माइनस सिग्मा। ओके, रो माइनस सिग्मा, इतना पहले क्लियर रखना। टू कांस्टेंट, नाइन कांस्टेंट, आर कांस्टेंट, जी कांस्टेंट, ईटा कांस्टेंट एंड सिग्मा कांस्टेंट, बट रो माइनस सिग्मा इज नॉट कांस्टेंट, क्योंकि एक में रो वन और एक में रो टू था। तो नाउ यू नो, just have to take ratio v2/v1 equal to rho 2 minus sigma upon rho 1 minus sigma, to yahan se mil jayega v2 equal to rho 2 minus sigma upon rho 1 minus sigma into v1, but v1 is v, ho gaya, dekho rho 2 minus sigma upon rho 1 minus sigma into v, option number c। next question, this is a theory question, which of the following statement is correct? Surface energy is potential energy per unit length? No. Surface tension is work done per unit area? Do you remember, potential energy matlab work done is equal to tension into area, change in area ya area ek hi baat hai, is the same thing, right? So surface tension, yahan se surface tension kya aayega, work upon area, तो सरफेस टेंशन इज वर्क डन पर यूनिट एरिया, तो दिस इज करेक्ट, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, नो नीड टू राइट डाउन, ये भी ओरल क्वेश्चन है। द एक्सेस प्रेशर, एक्स्ट्रा प्रेशर ड्यू टू सरफेस टेंशन ऑन अ स्फेरिकल लिक्विड ड्रॉप ऑफ रेडियस आर इज प्रोपोर्शनल टू, डू यू रिमेंबर लैपलास लॉ, 2t/r, 4t/r, मतलब by r, 1/r मतलब r raised to minus 1, तो option number A। अगला question, when a large bubble rises from the bottom of a water lake to its surface, then its radius doubles. If the atmospheric pressure is equal to pressure of height h of certain water column, then the depth of the lake will be, that is a good question। sab yahan pe question mein atmospheric pressure kaise find karna hai wo ghuma phira ke bataya hai, wapas ek baar dekhte hain। when a large bubble rises from the bottom of a lake right to its surface, to hamare paas ek lake hai, lake ka yahan pe imagine this is bottom of a lake, hamare paas let us say यहाँ पे एक बबल है, ये बबल जब ऊपर जाएगा तो इसका रेडियस हो रहा है डबल, तो रेडियस हो गया इसका मोर और लेस डबल, राइट। अब दिख तो एक ही रहा है, दूसरा भी दिखना चाहिए था, सो आई डोंट नो व्हाट हैपेंस, ठीक है, डजंट मैटर। तो रिमेंबर व्हाट यू हैव इज, हमारे पास वी हैव अ लेक, सो दिस इज अ लेक, इमेजिन देयर वाज अ बबल, कहाँ था बबल, बबल था बॉटम पे, ये राइज हुआ ऊपर आया, क्योंकि आपको पता है बबल ऑलवेज राइजेस फ्रॉम बॉटम टू टॉप, राइट। तो इसका रेडियस हो गया डबल, तो आर वन वॉज, लेट अस से ये पॉइंट नंबर वन है, दिस इज पॉइंट वन, इसका रेडियस है आर वन, ये पॉइंट नंबर टू, इसका रेडियस है आर टू। देन दे आर आस्किंग यू इफ द एटमोस्फेरिक प्रेशर, मतलब मुझे अगर एटमोस्फेरिक प्रेशर मेजर करना है, इज इक्वल टू प्रेशर ऑफ हाइट एच ऑफ सर्टन वाटर कॉलम, डू यू रिमेम्बर बैरोमीटर, बैरोमीटर में एटमोस्फेरिक प्रेशर कैसे करते थे, एच रो जी, वेयर रो वॉज डेंसिटी ऑफ मर्क्यूरी, एच वॉज हाइट ऑफ मर्क्यूरी कॉलम,
यहां पे बोला है कि इंस्टेड ऑफ दैट आपको वाटर का कॉलम लेना है और वाटर के कॉलम का हाइट कितना है कैपिटल एच, डेंसिटी किसका होगा वाटर का, क्योंकि वाटर का कॉलम लिया दैट इज वाई। तो इतना ही डिफरेंस है, तो मर्क्यूरी बैरोमीटर की जगह पे वाटर बैरोमीटर है, दैट्स इट, दैट इज ओनली डिफरेंस। एटमोस्फेरिक प्रेशर एच रो जी ही रहेगा, सिर्फ एच इज कैपिटल एच एंड रो इज डेंसिटी ऑफ वाटर। अब व्हाट विल यू डू हियर इज, सबसे पहले यू नीड टू नो वन थिंग, वॉल्यूम वी इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। अगर नहीं पता तो वॉल्यूम ऑफ बबल तो पता ही होगा, 4/3 πr³। तो वॉल्यूम वी इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। तो जब वो बबल नीचे था तो वॉल्यूम वी वन इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, जब वो ऊपर गया तो r²³, लेकिन r² क्या है 2r है, क्योंकि रेडियस हो गया डबल, राइट, तो 8r³। तो v2/v1 इज इक्वल टू v2/v1 = 2r upon r³, मतलब बेसिकली 8, दैट्स व्हाट आई वांटेड टू टेल। तो v2 इज इक्वल टू 8 टाइम्स ऑफ v1, मतलब 8v, करेक्ट, यहां तक क्लियर। और ये भी वॉल्यूम है, इट हैज नथिंग टू डू विद वेलोसिटी, ये भी वॉल्यूम है, यहां पे वेलोसिटी का हमको काम ही नहीं है, दैट इज व्हाई रिमेंबर। अब डू यू रिमेंबर व्हाट इज बॉयल्स लॉ, व्हाट इज बॉयल्स लॉ, p इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम, मतलब pv इक्वल टू कांस्टेंट, मतलब p₁v₁ = p₂v₂। तो ऐसा क्यों कर रहा हूं, थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हमको क्या फाइंड करना था, हमको क्या फाइंड करना था, डेप्थ, डेप्थ मतलब इफ आई टेक दिस डेप्थ एज डी भी बोल सकते हैं इसको, लेट अस कॉल दिस एज डी, तो ये फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ p₁v₁ = p₂v₂, तो व्हाट इज p₂, v₁/v₂ × p₁, बट v₁/v₂ 1/8, तो p₁/8 इज p₂, मतलब p₁ = 8 times of p₂, यहां तक क्लियर। अब अगर आपको याद होगा एब्सोल्यूट प्रेशर कैसे निकालते हो, व्हाट इफ आई वांट टू फाइंड आउट प्रेशर एट पॉइंट वन, प्रेशर एट पॉइंट वन इज एच रो जी प्लस पीओ, क्योंकि इसके ऊपर कौन है एटमोस्फेरिक प्रेशर, या तो इसको पीओ बोलो या तो p₂ बोलो, डजंट मैटर, पीओ इज इक्वल टू p₂, क्योंकि प्रेशर एट द सेकेंड बबल इज जस्ट एटमोस्फियर, क्योंकि इसके ऊपर कौन है एटमोस्फियर। वेल आपने बोला एच रो जी, लेकिन हमने एच को बोला है डी, तो प्रेशर एट पॉइंट p₁ इज डी रो जी प्लस प्रेशर एट 2 विच इज एटमोस्फेरिक, ठीक है, वो हम बाद में करेंगे। क्यों लिखा p₂, क्योंकि p₂ और p₁ का रिलेशन पता है, व्हाट इज p₁8p₂, p₁ इज 8p₂ इक्वल टू डी रो जी प्लस p₂, शिफ्ट 7p₂ इक्वल टू डी रो जी, बट डू यू रिमेंबर p₂ इज एटमोस्फेरिक प्रेशर, बट डू यू रिमेंबर एटमोस्फेरिक प्रेशर फाइंड कैसे किया, एच रो जी, तो एच रो जी इक्वल टू डी रो जी, दोनों रो सेम है, कैंसल, तो व्हाट इज डेप्थ 7h, तो डेप्थ इज 7h, ऑप्शन नंबर सी। मैं वापस एक बार बताता हूँ, अप्रोच समझ लो क्वेश्चन का, क्वेश्चन का अप्रोच बहुत सिंपल है, एक बबल था जो ऊपर गया डेप्थ से, बॉटम से सीधा ऊपर आया सरफेस पे, तो इसका रेडियस हो गया डबल, मतलब वॉल्यूम हो गया 8 times, बिकॉज वॉल्यूम इज प्रोपोर्शनल टू रेडियस क्यूब, रेडियस डबल मतलब वॉल्यूम 8 times, तो यहां तक तो स्ट्रेट अवे आ गए। अब प्रॉब्लम था हमको फाइंड करना है डेप्थ, डेप्थ कौन से इक्वेशन में आएगा, प्रेशर के इक्वेशन में आएगा, क्योंकि और कहीं तो आता नहीं है, तो प्रेशर के इक्वेशन, इसलिए प्रेशर निकाला, दैट इज वाई यू राइट डाउन प्रेशर एट द बॉटम डेप्थ इज डी रो जी, वेयर डी इज डेप्थ, रो जी एंड प्लस प्रेशर एट सेकेंड पॉइंट, लेकिन सेकेंड पॉइंट का प्रेशर कौन सा है एटमोस्फेरिक, बट p₁ इज 8 times of p₂, ये कहां से आया बाय अप्लाइंग बॉयल्स लॉ, तो 7p₂ इज डी रो जी बट p₂ इज एटमोस्फेरिक प्रेशर, बट एटमोस्फेरिक प्रेशर इज कैपिटल एच रो जी, रो जी रो जी कैंसल, यू गेट डेप्थ इक्वल टू 7h। डन, नेक्स्ट क्वेश्चन।
A metal wire of density rho floats on water surface horizontally. If it is not to sink in water, sink क्यों होगा? Because of its weight. हमारे पास एक metal wire है. Imagine we have a metal wire. ये water surface है. You have this water surface and then what you have is ये water surface है. इस पे horizontally you have a metal wire and remember in this case metal wire हमको thin लेना पड़ेगा. We will have to take it thin. Thin metal wire है and it is floating here horizontally. It is floating, right? तो अब आगे क्वेश्चन अच्छे से पढ़ो. तो आगे क्या बोला है? If it is not to sink, तो सिंक नहीं होना मतलब क्या? छोड़ो ये, आई एम नॉट एबल टू रोटेट इट एनीवेज. सिंक नहीं होना मतलब डाउनवर्ड फोर्स. कौन सा डाउनवर्ड फोर्स है? एमजी. इसको किसने बैलेंस किया? सरफेस टेंशन के फोर्स ने. क्योंकि सरफेस टेंशन का फोर्स होगा अपवर्ड. आपको पता है टेंजेंशियल होता है. तो जहां जहां पे लिक्विड का सॉलिड के साथ कॉन्टैक्ट होगा वहां वहां पे होगा सरफेस टेंशन फोर्स. एंड सरफेस टेंशन फोर्स इज ऑलवेज टेंजेंट. तो रिमेंबर दिस, इट इज रियली इंपॉर्टेंट. तो थोड़ा सा इमेजिनेशन आपको लगने वाला है. व्हाट यू विल हैव टू डू इज, हमारे पास एक मेटल वायर है एंड रिमेंबर मेटल वायर के थिकनेस के बारे में कुछ नहीं बोला है तो कुछ लेना मत. देन कहां कहां पे कॉन्टैक्ट हुआ? कॉन्टैक्ट कहां कहां है? कॉन्टैक्ट यहां पे है एंड ऑल्सो हियर. तो इन दोनों साइड्स पे देयर विल बी फोर्स अपवर्ड ड्यू टू सरफेस टेंशन. लेकिन बिकॉज दिस इज थिन वायर तो हम सरफेस टेंशन का फोर्स एक ही बार लेते हैं. अदरवाइज यू विल टेक इट ट्वाइस. थिन वायर के केस में, रिमेंबर दिस, थिन वायर के केस में सरफेस टेंशन का फोर्स इज टेकन ओनली वंस. नहीं तो आपको पता है व्हाट इज सरफेस टेंशन? फोर्स अपॉन लेंथ. लेंथ फोर्स पर यूनिट लेंथ. तो फोर्स कितना? टेंशन इंटू लेंथ. तो टेंशन इंटू लेंथ. लेकिन हमने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे जिसमें हमने बोला था कि दो साइड्स पे कॉन्टैक्ट होगा तो आप टेंशन मिलोगे टू टाइम्स, राइट? बट दैट इज ट्रू ओनली इफ वायर हैज सम थिकनेस. यहाँ पे ये वायर थिन लेना पड़ेगा. लेना ही पड़ेगा. क्यों लेंगे? कहीं पे भी टू दिख नहीं रहा. टी के साथ कहीं पे भी टू है क्या? नहीं. तो यू कैन नॉट टेक टू, यू हैव टू टेक टी ओनली. अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, बिकॉज इट इज नॉट सिंकिंग, if it is not to sink in water then maximum radius of the wire is proportional to sink. nahi hona matlab downward force mg ko kisne balance kiya hai? ft. to ft is balancing mg, but ft is tl equal to mg. now radius kahan se aayega? area se aayega. area kahan se aayega? volume se aayega. volume kahan se aayega? mass se aayega. so you will write down tl equal to mass is volume into density into g. volume is area into length. length of the wire के बारे में कुछ बोला है क्या? doesn't matter, कुछ नहीं बोला, right? तो volume is area into length into length. length l ले लेंगे. यहाँ पे l लिखा है तो यहाँ पे भी l. rho g. l और l cancel. तो t equal to pi r square rho g. क्योंकि वायर का शेप होता है सिलेंड्रिकल. सिलेंड्रिकल शेप मतलब क्रॉस सेक्शनल सर्कल. तो आर स्क्वायर इक्वल टू टी अपॉन पाई रो जी. तो आर इक्वल टू अंडर रूट ऑफ टी अपॉन पाई रो जी. तो टी अपॉन पाई रो जी ऑप्शन नंबर ए. नेक्स्ट क्वेश्चन. तो अगर वायर थिन नहीं होता तो एक ही डिफरेंस आता, टू टी. दैट्स इट. नेक्स्ट क्वेश्चन. ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया है. वी हैव ऑलरेडी डन दिस क्वेश्चन. इन अ कैपिलरी ट्यूब हैविंग एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए, वाटर राइजेस टू अ हाइट एच. इफ क्रॉस सेक्शनल एरिया इज रिड्यूस्ड टू 1/9 देन द राइज इन द कैपिलरी ट्यूब विल बी. सिंपल है. एच, अगर आपको याद होगा, h is 2t cos theta by r rho g, मतलब h is inversely proportional to r, equation number 1. But as you remember, a proportional to r square, correct? Then हमें पूछा है what is rise. तो how do you solve this question?
आर इज प्रोपोर्शनल टू रूट ए, तो एच एच टू बाय एच वन इज ए वन बाय ए टू. इफ यू रिमेम्बर ए वन तो ए है, ए टू ए बाय नाइन है, तो नाइन गया ऊपर, कैंसल एंड कैंसल, तो ये कितना आ गया रूट ऑफ नाइन, रूट ऑफ नाइन इज थ्री. एच टू इज इक्वल टू थ्री एच वन, दैट इज थ्री एच. राइट, लास्ट टाइम जब हमने किया था तो थोड़ा सा स्टेप्स मैंने बढ़ा के दिए थे क्योंकि वो बिगिनिंग स्टेज था. अब आप एक्सपर्ट लेवल पे हो, तो एच इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, ए इज प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, आर इज प्रोपोर्शनल टू रूट ए, मतलब एच इज प्रोपोर्शनल टू वन अपॉन रूट ए. तो मैंने इक्वेशन नंबर वन और टू को डायरेक्टली कंबाइन करके लिख दिया, एच इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट ए, इसलिए मैंने लिखा एच टू बाई एच वन इज रूट ऑफ ए वन बाई ए टू. राइट, तो दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर बी. नेक्स्ट क्वेश्चन, तो सच क्वेश्चन शुड बी डन विदाउट पेन एंड पेपर. एच इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रूट ए, तो एच इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट ए, तो एच टू बाई एच वन इज ए टू बाई ए वन, और ए टू बाई ए वन ही नाइन है, दिया ही है. A one is A, A two is A by nine, मतलब A two by A one is nine, तो root of nine is three, तो H two is three times of H one. Next question, a big water drop is formed by combination of n small drops of equal radii. The ratio of surface energy of n drops to the surface energy of big drop is. हाँ ठीक है, तो ये आपको पता है ना, चार बार हुआ है क्वेश्चन ये, क्यूब रूट ऑफ एन इज टू वन, तो वी विल नॉट डू इट अगेन बिकॉज वी ऑलरेडी डन इट मेनी टाइम्स. अगला क्वेश्चन, इन अ कैपिलरी ट्यूब, इन अ कैपिलरी ट्यूब ऑफ रेडियस आर, अ स्ट्रेट थिन मेटल वायर ऑफ रेडियस स्मॉल आर इज इंसर्टेड सिमेट्रिकली एंड वन एंड ऑफ द कॉम्बिनेशन इज डिप्ड वर्टिकली, किसमें, इन वॉटर सच दैट द लोअर एंड ऑफ द कॉम्बिनेशन इज एट द सेम लेवल. द राइज ऑफ वॉटर इन कैपिलरी ट्यूब इज, वेयर टी इज सरफेस टेंशन ऑफ वॉटर, रो इज डेंसिटी ऑफ वॉटर, एंड जी इज ग्रेविटेशन एक्सीलरेशन. जिनको क्वेश्चन नहीं समझा वो वापस एक बार समझ लो. हमारे पास एक कैपिलरी है जिसका रेडियस कितना है, कैपिटल आर. So you have a capillary tube, let us take this as capillary tube. So you have a capillary tube of radius r. ध्यान दो क्योंकि क्वेश्चन बहुत सिंपल है. You have a capillary tube of radius r. So this is a capillary tube of radius r. कौन सा radius, capital. So capital r is the radius. So this is the radius r. आगे आपको बोला है इसमें a straight thin metal wire of radius small r is inserted symmetrically. What do you mean by symmetrically? Right at the center. Right? ये center में ही मुझे पता है. तो center में लाएंगे. तो right at the center. इसका radius कितना? Small r. The radius of this is small r. Where small r is less than capital R. या तो capital R is greater than small r. ठीक है. आगे बोला है वन एंड ऑफ द कॉम्बिनेशन इज डिप्ड वर्टिकली इन वॉटर सच दैट द लोअर एंड ऑफ द कॉम्बिनेशन इज एट द सेम लेवल. सेम लेवल का मतलब क्या, पहले एक काम करते हैं इसका कलर चेंज करते हैं नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा. तो व्हाट यू विल डू इज यू विल टेक अ वायर, क्योंकि क्वेश्चन ओरल है तो पता होना चाहिए, लाइक दिस. देन यू आर डिपिंग इट इन वॉटर सच दैट वन एंड इज एट द सेम लेवल, दोनों का लोअर लेवल सेम है ऐसा बोला है. तो किसका, वायर का और कैपिलरी का लेवल सेम है. देन यू नो व्हाट हैपेंस व्हेन यू डिप अ कैपिलरी इन वॉटर, राइजेस, राइजेस. लेकिन यहां पे कैपिलरी पूरा नहीं है, बीच में कुछ ब्लॉक कर रहा है. कौन ब्लॉक कर रहा है, वायर. तो अगर आपको याद होगा, जो याद होना चाहिए, हाइट h वॉज
टू टी कॉस थीटा बाय आर रो जी, मैं लिखूंगा आर डैश, बट आर डैश इज इफेक्टिव रेडियस, क्योंकि हुआ क्या, बिकॉज ऑफ दिस वायर, वायर नहीं होता, अगर वायर नहीं होता तो ऐसा पूरा का पूरा एक कॉनकेव सर्कल बनता और यहां पे हम लिखते हैं कैपिटल आर, लेकिन क्योंकि वायर है तो इफेक्टिव रेडियस आर में से स्मॉल आर ने उसको ब्लॉक कर दिया, रिमेंबर इस स्मॉल आर ने वाटर को वहां पे जाने नहीं दिया, तो व्हाट इज इफेक्टिव रेडियस, कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर, वेरी गुड, व्हाट इज एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट ऑफ वाटर, जीरो, तो टू टी कॉस जीरो, व्हाट इज कॉस जीरो, वन, आर डैश इज कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर रो जी, तो यह आ गया 2t कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर रो जी, हो गया क्वेश्चन खत्म जी, 2t अपॉन कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर रो जी, तो यहां लिख देता हूं वेयर आर डैश इज, वेयर आर डैश इज इक्वल टू कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर विच इज इफेक्टिव रेडियस, इफेक्टिव रेडियस मतलब इन टोटल कितने जगह पे कहां कहां पे पानी एंटर कर सकता है, दैट इज इफेक्टिव रेडियस ऑफ द कैपिलरी ट्यूब, तो ऐसा क्यों किया, क्योंकि पानी अब इतना ही जाएगा, कितना जाएगा, कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज इफेक्टिव रेडियस। अगला क्वेश्चन, अगेन अ जोक, दिस इज टू बी डन without pen and paper again, a liquid drop having surface energy E is spread matlab split into 512 droplets of same size, the final surface energy of the droplet is, do you remember, final surface energy upon initial surface energy, n raised to 1 by 3, so you must know E final is n raised to 1 by 3 times of E initial, and you should know कि यहाँ पे 512 है n और इसका cube root होता है 8 और initial था E, तो यह आएगा 8E, तो see if you know formulas, तो कितना fast solve होता है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी, n raised to 1 by 3, 512 raised to 1 by 3 मतलब 8 एक ही जगह में दिखता है, option number C, so you can just solve this question directly without any other formula, good, so E final upon initial n raised to 1 by 3, good, agar 1024 karte to, what is 1024 ka cube root, तो टेक इट एज अ असाइनमेंट, 1024 का क्यूब रूट, व्हाट इज 1024, 2 raised to 10, 2 raised to 10 raised to 3, जी 2 raised to 10 raised to 1 by 3, तो 2 raised to 10 by 3, इट्स नॉट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, सो नॉट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, because you know what is cube of 1, 1, what is cube of 2, 8, cube of 3, 27, cube of 4, 64, cube of 5, cube of 6, 2, 1, 6, 7, 343, cube of 8, cube of 9, 7, 29, cube of 10, so yes, but that's what I am telling you, 1024 बोला मैंने, approximate करोगे तो ठीक, मैंने बोला 1024, इसको approximately 1000 लिखोगे तो ठीक है, लेकिन 1024 is not 1000, so ये याद रखना, this is a big difference, approximately fine, this is 10, so 10e, approximately 10e आएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा, 10 है,
ओके दिस इज अ गुड क्वेश्चन, तो ध्यान दो, ऑल ऑफ यू नीड टू नो दिस क्वेश्चन, दिस इज फॉर ऑल थ्री लेवल्स ऑफ एग्जाम। लार्ज नंबर ऑफ लिक्विड ड्रॉप्स ईच ऑफ रेडियस ए, जिसको हम स्मॉल आर बोलते थे उसको बोल दिया ए, आर मर्ज टू फॉर्म अ सिंगल स्फेरिकल ड्रॉप ऑफ रेडियस बी, जिसको हम कैपिटल आर बोलते हैं उसको बोला है बी। द एनर्जी रिलीज, आपको पता है जब एन नंबर ऑफ स्मॉल ड्रॉप्स कंबाइन होकर सिंगल ड्रॉप बनता है तो एनर्जी इज रिलीज, तो द एनर्जी रिलीज इन द प्रोसेस इज कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी ऑफ द बिग ड्रॉप फॉर्म्ड, द स्पीड ऑफ द बिग ड्रॉप इज। तो गुड क्वेश्चन, तो पहले तो क्वेश्चन अच्छे से समझ लेंगे, हमको ऑलरेडी आधे से ज्यादा फॉर्मूला पता है, तो यू ऑलरेडी नो 50% ऑफ द स्टेप्स इन्वॉल्व। यू हैव एन ड्रॉप्स, एन स्मॉल ड्रॉप्स, एन लार्ज नंबर मतलब एन, इन सबका रेडियस कितना ए, स्मॉल ए, स्मॉल ए, जिसको हम स्मॉल आर बोलते हैं उसको उन्होंने बोला है ए। दे मर्ज टू फॉर्म अ सिंगल बिग ड्रॉप, सो दे आर मर्जिंग टू फॉर्म अ सिंगल बिग ड्रॉप, एंड रिमेंबर दिस आर एन ड्रॉप्स, इसको हम बोलते हैं कैपिटल आर, इन्होंने बोला है बी, तो कैपिटल आर इक्वल टू बी। आपको ऑलरेडी पता है कैपिटल आर अपॉन स्मॉल आर इज एन रेस टू 1/3, मतलब आपको ऑलरेडी पता है बी बाय ए इज इक्वल टू एन रेस टू 1/3, ये काम में आएगा। अब एनर्जी रिलीज, सबसे पहले तो पता होना चाहिए एनर्जी रिलीज कितना होगा, कितना एनर्जी रिलीज होगा, हाँ क्या क्या इनिशियल माइनस फाइनल, मैंने बताया था ज्यादा नंबर ऑफ ड्रॉप्स मतलब ज्यादा सरफेस एरिया मतलब ज्यादा एनर्जी, तो यहाँ पे इनिशियल एनर्जी ज्यादा है। मैंने ये भी बताया था व्हेन एन ड्रॉप्स कंबाइन टू फॉर्म अ सिंगल ड्रॉप एनर्जी इज रिलीज्ड, व्हेन सिंगल ड्रॉप इज स्प्लिट अप इनटू एन ड्रॉप्स एनर्जी इज सप्लाइड, वर्क इज डन ऑन द सिस्टम टू ब्रेक अ बिग ड्रॉप इनटू एन ड्रॉपलेट्स एंड एनर्जी इज रिलीज्ड जब एन ड्रॉप्स कंबाइन टू फॉर्म अ सिंगल ड्रॉप। तो एनर्जी रिलीज इज ई इनिशियल माइनस ई फाइनल, व्हाट इज ई इनिशियल, एन, एन ना, एन इनटू व्हाट, एन इनटू टी इनटू ए माइनस टी इनटू ए फाइनल, एन बताना चाहिए एनर्जी इज टी इनटू ए, यहाँ पे एन क्यों होगी एन ड्रॉप्स पे, व्हाट इज ए 4 पाई स्मॉल आर को हमने बोला है ए, ए स्क्वायर माइनस टी 4 पाई बी स्क्वायर, जो जो कॉमन निकलेगा निकाल लो, 4 पाई टी कॉमन, एन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, देन यू नो व्हाट इज एन, बी क्यूब बाय ए क्यूब, एन रेस टू 1/3 इज बी बाय ए, मतलब एन इज बी क्यूब बाय ए क्यूब, मल्टीप्लाई कर लो चलता है 4 पाई टी, इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट डाउन बी क्यूब बाय ए क्यूब, ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर, तो यहां से बी क्यूब कॉमन निकाल लो, ए स्क्वायर बाय ए क्यूब इज 1/a, बी क्यूब कॉमन निकाला तो बी स्क्वायर बाय बी क्यूब, क्योंकि बी क्यूब कॉमन निकाला था, तो ये कितना आ गया 1/b, तो स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, दिस इज 1/b। अब ऐसा क्यों किया मैंने, बिकॉज लुक लुक लुक, हर एक जगह पे 1/b माइनस 1/a या 1/a माइनस 1/b दिख रहा है, दैट इज वाई, राइट। अब यहां तक क्लियर, यहां तक क्लियर हुआ क्या, राइट। तो डू यू रिमेंबर हमने पहले भी इस टाइप का एक क्वेश्चन सॉल्व किया था, वॉल्यूम एडजस्ट करते हो, पर यहाँ की जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि ये एनर्जी रिलीज है, एनर्जी रिलीज है ना, ये इतना जी रिलीज हुआ, क्वेश्चन में क्या बोला है, बट एनर्जी रिलीज मतलब डेल्टा ई, कहां गया एनर्जी रिलीज, कौन लेके गया, बिग ड्रॉप लेके गया, मतलब बिग ड्रॉप का क्या बन गया, काइनेटिक एनर्जी, जो एनर्जी रिलीज हुआ इट बिकम्स काइनेटिक एनर्जी ऑफ बिग ड्रॉप। तो अच्छे से क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन में ये था हमारे पास एन ड्रॉप्स थे,
तो ज्यादा नंबर ऑफ ड्रॉप्स मतलब सरफेस एरिया ज्यादा मतलब एनर्जी ज्यादा, और कंबाइन होकर सिंगल बना तो एनर्जी कम। तो जब कंबाइन हुआ तो जो एक्स्ट्रा एनर्जी था, एनर्जी डिफरेंस था, वो रिलीज हुआ। वो रिलीज हुआ तो कहाँ गया? वो बिग ड्रॉप के पास गया इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी। तो एनर्जी रिलीज पहले फाइन करेंगे, वो आ गया 4 pi t b³ 1 - a, sorry, 1 by a - 1 by b। दिस एनर्जी रिलीज इज टेकन अवे बाय द बिग ड्रॉप इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी। तो एनर्जी रिलीज डेल्टा ई इज हाउ मच? 4 pi t b³ 1 by a - 1 by b। दिस बिकम्स काइनेटिक एनर्जी मतलब हाफ एम वी स्क्वेयर। किसका वी? बिग ड्रॉप। वो वी वॉल्यूम नहीं है, ये वी क्या है? वेलोसिटी है, राइट। इसको शिफ्ट कर दोगे 8 pi t b³ / n 1 by a - 1 by b = v². दो चीज तो पक्का हो गया, अंडर रूट आएगा और 1 by a - 1 by b आएगा। ये दो चीज तो पक्की है, 1 by a - 1 by b, करेक्ट। और t ऊपर आएगा, ऑप्शन नंबर ए आएगा इन शॉर्ट, क्योंकि t नीचे जाएगा नहीं, राइट। तो इतना तो फिक्स हो गया, हमको पता लग गया ऑप्शन क्या मिलने वाला है। देन अब इसका फर्दर एडजस्टमेंट कैसे करेंगे? व्हाट इज डेंसिटी? मास अपॉन वॉल्यूम। व्हाट इज वॉल्यूम ऑफ अ ड्रॉप? तो ये जो टू यहां से लाया था, इसको मल्टीप्लाई करता ही नहीं हूं, ऐसे डे सक देंगे। क्यों नहीं? क्योंकि फिर यहाँ पे तीन और यहाँ पे और तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो व्हाट वी विल डू इज, मैं अगले स्टेप में क्या कर रहा हूं ध्यान दो, 2 × 3 / 3 4 pi b³ को लिखेंगे पहले, t और by m 1 by a - 1 by b = v² देन ये जो आपके पास आया 4 by 3 pi b³ वॉल्यूम, किसका वॉल्यूम? बिग ड्रॉप का वॉल्यूम। तो क्या बचा? 6 वॉल्यूम ऑफ बिग ड्रॉप अपॉन मास। ये मास था, यहां दे दिया मास t 1 by a - 1 by b = v√² हटा दिया तो रूट आ गया। व्हाट इज मास अपॉन वॉल्यूम? डेंसिटी। तो वॉल्यूम अपॉन मास, 1 upon density। तो अंडर रूट ऑफ 60 / ρ 1 by a - 1 by b = ऑप्शन नंबर ए, 60 / ρ 1 by a - 1 by b^2 नेक्स्ट क्वेश्चन। सो दिस इज नथिंग बट सिंपल एडजस्टमेंट, तो आई होप यू विल बी एबल टू डू इफ इट इज रिमेनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन। A liquid rises to a height of 1.8 centimeter in a glass capillary A. Another glass capillary B having diameter 90%. देखो अब हमको पता है 90% मतलब 0.9, और मैंने डायरेक्टली रेडियस क्यों लिखा? क्योंकि अगर डायामीटर 90% है तो रेडियस भी 90% ही है। 90% मतलब कितना? 0.9। तो RB by RA सीधा सीधा यहां से 9/10, क्योंकि 0.9 मतलब 9/10, राइट। अब आगे बोला है the rise of liquid in capillary B is 2 centimeter। खत्म आंसर। कैसे? H is inversely proportional to R, HB upon HA equal to RA upon RB, RA upon RB is 10/9, RB upon RA is 9/10, तो RA upon RB is 10/9, तो HB is 10/9 of HA, लेकिन HA कितना था? 1.8 into 10 कितना होता है? 18, 18 by 9 कितना होता है? 2 सेंटीमीटर। हो गया ऑप्शन नंबर सी। सो डिफिकल्ट क्वेश्चंस, अपकमिंग क्वेश्चंस। द वेटेबिलिटी ऑफ अ सरफेस बाय लिक्विड प्राइमरली डिपेंड्स ऑन एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट बिटवीन सरफेस एंड लिक्विड।
आपको याद होगा अ लिक्विड विच वेट्स अ सॉलिड हैज एक्यूट एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट विच डज नॉट वेट सॉलिड हैज ऑब्ट्यूज. तो वेटेबिलिटी ऑफ अ सरफेस बाय अ लिक्विड डिपेंड्स प्राइमरली ऑन एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट. देन ऑन द सरफेस of the liquid in equilibrium, molecules of the liquid possess maximum potential energy. क्योंकि अगर आपको याद होगा तो सरफेस फिल्म के मॉलिक्यूल्स पे कोहेसिव फोर्स था डाउनवर्ड, जो डीप इनसाइड मॉलिक्यूल्स थे उस पे मैक्सिमम कोहेसिव फोर्स था. इफ यू रिमेंबर सरफेस एनर्जी, तो हमने सरफेस एनर्जी, इफ यू रिमेंबर, जो याद होना चाहिए, सरफेस एनर्जी का कॉन्सेप्ट जब हमने डिफाइन किया था तो हमने लिया था एक सरफेस फिल्म, सरफेस फिल्म. ओके, तो जो मॉलिक्यूल डीप इनसाइड है इस पे मैक्सिमम कोहेसिव फोर्स है, लेकिन नेट फोर्स जीरो है क्योंकि हर एक डायरेक्शन में इक्वल फोर्स होने की वजह से हो गया था कैंसल. लेकिन जो मॉलिक्यूल सरफेस फिल्म में है उन पे कम कोहेसिव फोर्स है, लेकिन रिजल्टेंट फोर्स कहाँ है? डाउनवर्ड. अब ऐसा प्रॉब्लम था कि ये सारे के सारे मॉलिक्यूल पे डाउनवर्ड फोर्स है, तो नीचे के मॉलिक्यूल को ऊपर जाना पड़ेगा, ऑलरेडी इस पे सबसे ज्यादा फोर्स है तो इसको ऊपर लेके जाने के लिए सबसे ज्यादा वर्क होगा. तो ये मॉलिक्यूल तो ऊपर गया, वर्क हुआ, वर्क इस फॉर्म ऑफ एनर्जी विच कैन नीदर बी क्रिएटेड, तो फिर कहाँ स्टोर हुआ? सरफेस में स्टोर हुआ इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. मतलब सरफेस पे सबसे ज्यादा क्या है? पोटेंशियल एनर्जी. तो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी. नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्क डन इन फॉर्मिंग अ लिक्विड ड्रॉप ऑफ रेडियस आर इज डब्ल्यू वन एंड दैट ऑफ रेडियस थ्री आर इज डब्ल्यू टू. द रेशियो ऑफ वर्क डन इज सिंपल. डू यू रिमेंबर वर्क डन इज टी डी ए, मतलब टी ए. यू नो वॉट इज ए? 4πr2. टी कॉन्स्टेंट, क्योंकि दोनों केस में लिक्विड सेम है, 4 कॉन्स्टेंट, पाई कॉन्स्टेंट, तो वर्क डन इज प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर. तो रेशो पूछा है, तो डब्ल्यू वन बाय डब्ल्यू टू इट इज आर वन बाय आर टू का स्क्वायर. आर वन कितना? आर, कैपिटल आर. आर टू कितना? 3r. तो 1/3 का स्क्वायर कितना? 1/9. तो 1/9 है क्या? ऑप्शन नंबर डी. Done. Okay, so this is the end of CET level preparation. So that's it for today.